ब्लॉग की शुरुआत होती है कुछ इस प्रकार। बैठे बैठे थक गए, करना था कुछ काम, पर काम तो मुझे याद नहीं आ रहा, इसलिए सुन लेती हूँ अरिजीत के गाने। बहुत सुन लिए मैंने गाने, अब मैं चलती हूँ जरा। पर ये क्या, ये हैप्पी कहाँ चला गया? बेड के नीचे क्या कर रहा है? ये फरमा रहा है आराम। मेरा गला सूख रहा है। तो गला मत सुखाओ, पानी ही पी लो। तो चलो अपनी बांधती हूँ मैं अंदर। बांध के मैं पहन लेती हूँ अपने बचपन के ग्लव्स, जो बहुत छोटे छोटे हैं पर मेरे हाथ तो बहुत बड़े बड़े हैं। इन्हें पहन के मैं लग रही हूँ बिल्कुल गप्पू भूत। मैं और हैप्पी चल पड़ते हैं। आगे आगे हैप्पी मुझे बता रहा है रास्ता और उसके पीछे पीछे मैं। जा रहे हैं खेत, तो इसे रखती हूँ बांध के, नहीं तो फिर से मटर तोड़ देगा। बत्ती सी को चमका के हम देख रहे हैं अपनी अम्मा जी को। तो उस समय व्यर्थ ना करते हुए मैं भी थोड़ा काम कर ही लेती हूँ। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। और हैप्पी में पता नहीं किसकी आत्मा घुस गई है। काम खत्म करके घर पहुंच गए हैं, तो आपसे मिलते हैं अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए जय महादेव।